ट्राई टू हैव अ प्लान एंड स्ट्रेटेजी विच इज रियलिस्टिक विद अ डिफाइंड टाइमलाइंस. थोड़ा रियलिस्टिक रखना बट प्लीज हैव अ प्लान, बिकॉज एज विंस्टन चर्चिल हैज राइटली सेड, समवन हु फेल्स टू प्लान इज प्लानिंग टू फेल. So hi everyone and welcome to another episode of RBI Grade B Topper series. Today with me is Mr. Samyak Bhandari and he has cleared this examination this year, RBI Grade B 2022, and he has secured AIR 10 in this examination. So welcome to the channel Samyak and many congratulations to achieve this feat. Many thanks for the wishes, sir. Alright Samyak, so let's start from the introduction. So I would like to know and the people who will watch you this video would love to know about you. So just ek chhota sa brief introduction aapke bare mein. Sir, my name is Samyak Bhandari, as you have mentioned. I am a chartered accountant by profession. I used to work at one of the big fours in their tax and regulatory advisory team. Currently, I am working in one of the world's largest cooperative society in the corporate finance team. All right. So as you said, you are a chartered accountant and you have worked with one of the big fours, and currently you are working with one of the largest cooperative society. So I would like to know Samyak ki, from CA to that big one of the big four and that this world's largest cooperative society, now to RBI. So ye jo transition hai iske bare mein thoda sa bataye, kaise matlab wahan se RBI kaise? So during my stint at one of the big fours, I used to advise clients on tax laws and regulations. Okay. So there I developed a deep interest in regulations. I always wanted to switch to the other side of the table, that is being a regulator, to understand how regulations are made, what is the rationale behind them, mm-hmm. and how they are implemented. And sir, above all, I had a deep interest in financial sector space. Mm-hmm. So that is why all these factors combined and they made me very keen to apply to RBI. Mm-hmm. And the interest toward regulations is, I would say, has a major role to play. Mm-hmm. So that's very interesting to hear ki aap pehle regulation ko samjhate the, then you want to become a regulator now and you have become that regulator now. That's very interesting. So RBI to chalo theek hai ki aap regulator banna chahte the, to whether have you given cert exams of any other regulatory body or just RBI? Sir, as I have mentioned ki regulations mein mera kaafi interest tha. So I had identified two regulatory bodies for this. One is SEBI and the other is RBI. Okay. So I had given SEBI exam this year. Mm-hmm. I appeared for the interview, but unfortunately by 0.59 marks, I missed the final list. Alright. So the RBI was the other option left. So yes, I appeared for RBI and somehow I cleared. No, not somehow. Of course, आपने कुछ hard work दिया होगा उसके पीछे तभी आपका clear हुआ है. ऐसे somehow कुछ नहीं होता है. There is a strategy and there is a story behind all the successes. Right. So, Samyak, I would like to know one thing. कि जो working professionals होते हैं, like you, थोड़ा सा strict working hours होते हैं, like you were in big four, उसके बाद अभी इसमें cooperative society में, थोड़े से strict working hours होते हैं, तो how did you manage to study? I mean, बहुत मुश्किल हो जाता है because काम करना है and of course you are a chartered accountant, so the responsibility must be greater than other employees, right? तो कैसे वो चीजें manage हो रही हैं ये थोड़ा सा बताओ. Sir, एक चीज है which I strongly believe is in self motivation. Mm-hmm. So there is thing, where are you now, where you want to be, and how you could reach there. Mm-hmm. So sir, I identified RBI is the place where I want to be. Mm-hmm. So sir, उसके लिए आई आइडेंटिफाइड कि वॉट आर माई लैकिंग्स एंड वॉट आर माई स्ट्रेंथ एरियाज. सो आई आइडेंटिफाइड कि मैं ऑफिस से शाम को 6-7 अप्रोक्सीमेटली आ जाता था, बट माई स्टडी आवर्स वर नॉट वेरी इफेक्टिव इन द लेट नाइट. सो आई यूज टू स्लीप बाय से 8 or 9 PM और सुबह 3, 4 या 2 बजे उठ के आई यूज टू स्टडी एंड अवे फ्रॉम ऑल दी सोशल मीडिया डिस्ट्रेक्शंस एवरीथिंग. दोज 3 to 4 hours इन द मॉर्निंग वर वेरी इफेक्टिव. ओके, सो बेसिकली द आइडिया इज कि अगर करना है तो करना पड़ेगा, अगर कहीं तक पहुंचना है तो चलना तो पड़ेगा. यस ऑफ कोर्स. वही है कि कुआं जो है वो प्यासे के पास नहीं आता, प्यासे को कुएं के पास जाना पड़ता है. दैट इज द थिंग. एंड एक चीज और है कि अगर मैं मोटिवेशन की बात करता हूँ, तो अगर मैं इफ आई मे आस्क यू दिस क्वेश्चन कि अगर मैं पे चेक्स की बात करूंगा, तो ऑफकोर्स अभी आपके पे चेक ज्यादा होंगे RBI में जाने से पहले जो भी आपके हैं एंड डाउन द लाइन भी ज्यादा होंगे, तो ये मोटिवेशन कैसे मतलब बनी कि हाँ पैसे आपके मतलब जैसा कि आप आपका जो करियर रहा है
ठीक है, अभी आपके पास ज्यादा पैसे हो सकते हैं एज अ सैलरी, बट फिर भी ये अपने आप को समझाना बड़ा मुश्किल होता है कि मैं कम सैलरी की तरफ क्यों जा रहा हूं। तो ये कैसे समझाया आपने अपने आप को? सर, एज यू हैव सेड, डाउन द लेन पे चेक्स पड़ेंगे, तो उसी चीज से आई थॉट कि देर इज नो सेटिस्फेक्शन टू द मनी। मैं कितना भी अर्न कर लूँ, आई वोंट बी सेटिस्फाइड अगर इफ आई एम नॉट डूइंग समथिंग विच आई एम रियली इंटरेस्टेड इन। सो आई ऑलवेज थॉट कि डू समथिंग विच यू आर इंटरेस्टेड इन। सो दैट इज वाई रेगुलेशंस वॉज समथिंग विच आई हैड अ वेरी कीन इंटरेस्ट इन। सो दैट इज वाई सर राइट, आरबीआई। आई थिंक दिस इज वेरी गुड कि एट दिस यंग एज यू हैव डेवलप्ड दिस थॉट दैट यू वांट टू वर्क इन योर इंटरेस्ट एरिया एंड नॉट रनिंग बिहाइंड द मनी। दैट्स वेरी गुड सम्यक। नाउ इफ आई आस्क यू अबाउट द रोल ऑफ कंसिस्टेंसी, लाइक यू आर अ वर्किंग प्रोफेशनल एंड अ लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज यू हैव, सो वॉट वॉज द रोल ऑफ कंसिस्टेंसी इन योर प्रिपरेशन? आई मीन, क्या आपको लगता है कि अगर कंसिस्टेंसी नहीं भी होगी तो चलेगा? ऐसा हो सकता है क्या? सर, कंसिस्टेंसी इज अ मस्ट फॉर एनी एग्जाम, वेदर इट इज कॉम्पिटिशन एग्जाम या प्रोफेशनल एग्जाम। सो जैसा कि मैंने कहा, आई यूज टू वेक अप अर्ली एट द मॉर्निंग, वॉट एवर द सिचुएशन में भी, भले ही सर्दी हो गर्मी हो, आई यूज टू वेक अप एट से 2 or 3, 4 AM, फिर 3-4 घंटे पढ़ता था। एंड देन सर, मैंने एक टाइम टेबल बना लिया था विच आई यूज टू स्ट्रिक्टली एंड रिगरसली फॉलो, जिसमें वीकडेज पे मैं पढ़ता था एंड वीकेंड पे आई यूज टू गिव मॉक्स, सो मैं उसको एनालाइज कर पाऊँ कि क्या मैंने पढ़ा है एंड वेदर माई कवरेज इज कॉम्प्रिहेंसिव और नॉट। सो यस सर, आई हैड अ फिक्स, वेरी फिक्स टाइम टेबल और इस हिसाब से करा, एंड कंसिस्टेंसी इज ऑफ कोर्स देयर बिकॉज ऑफ दैट। राइट, क्योंकि बिना कंसिस्टेंसी के वो टाइम टेबल फॉलो नहीं हो पाएगा। राइट, यस क्योंकि अगर मैंने आज डिसाइड किया है कि मैं 2 टॉपिक्स करूंगा, अगर वो आज नहीं हो पाए तो कल 4 हो जाएंगे, फिर वो ब्रेक हो जाएगा। राइट, सो लेट्स टॉक अबाउट योर स्ट्रैटेजी सम्यक नाउ, कि क्या स्ट्रैटेजी रही आपके 3 फेजेस में, फेज 1, फेज 2, फेज 3। सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द फेज 1, बेसिक से स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपकी स्ट्रैटेजी में कुछ ऐसा अनोखा है तो प्लीज, वी वुड लव टू नो अबाउट दैट यूनिकनेस इन योर प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी। सर, दिस इज वन कोर थिंग विच इज आई मीन यूनिफॉर्म अक्रॉस ऑल दी थ्री फेजेस, विच इज रिवर्स लर्निंग। ओ, सो व्हाट इज दिस रिवर्स लर्निंग देन? सर, मैंने क्या करा, आई यूज टू गिव मॉक्स एंड आई यूज टू आइडेंटिफाई एरिया जहां मैं लैक कर रहा हूँ एंड आई यूज ऑल टू राइट, फोकस अपॉन दैट। ओके, इंस्टेड ऑफ स्टार्टिंग रीडिंग द नोट्स एंड देन गिविंग मॉक्स, आई यूज टू गिव मॉक्स फर्स्ट एंड देन आई आइडेंटिफाइड माई स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस। स्ट्रेंथ पे आई वॉज कॉन्फिडेंट इनफ कि मुझे वापिस शायद रेफर नहीं करना पड़े, बट वेन इट कम्स टू वीकनेस, मैंने वो एरियाज आइडेंटिफाई करे एंड उस पे आई रिवाइज अगेन एंड अगेन एंड आई गिव मॉक्स अगेन। या सो सो दिस इज समथिंग इंटरेस्टिंग, रिवर्स लर्निंग फ्रॉम मॉक्स टू नोट्स, नॉट फ्रॉम नोट्स टू मॉक्स। जनरली हम सभी लोग या जो भी एस्पिरेंट है, दे मूव फ्रॉम नोट्स टू मॉक्स। आपका ये काफी यूनिक तरीका था जो कि मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा सुनने में। नाउ टॉकिंग अबाउट फेज 1 सम्यक, सो व्हाट वाज द स्ट्रेटजी ऑफ फेज 1 एंड देन फेज 2? सर, व्हेन इट कम्स टू फेज वन, देर आर 4 सेक्शंस ऑफ कोर्स। सो क्वांट्स एंड रीजनिंग, आई फाइंड माई सेल्फ क्वाइट कंफर्टेबल विद नंबर्स। सो इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू ईच एंड एवरी टॉपिक, मैंने क्या करा, आई गिव सेक्शनल मॉक्स सो एज टू आइडेंटिफाई एरियाज जहां मैं लैग कर रहा हूँ, फिर उन एरियाज पे प्रैक्टिस करा एंड यूट्यूब भी काफी रेफर करा जस्ट टू हैव शॉर्टकट ट्रिक्स वगैरह जानने के लिए। तो ये सर, एंड अगेन मॉक्स दिया, काफी प्रैक्टिस करा जो मेरे एरिया ऑफ वीकनेसेस थे, लाइक पजल्स वर समथिंग जहां मुझे थोड़ा लगता था कि इट टेक्स हेल लॉट ऑफ टाइम एंड गलती होने के चांसेस भी बहुत हैं, तो उसमें मैंने काफी प्रैक्टिस करा है। व्हाट अबाउट जीए? जीए के लिए कैसे हुआ? बिकॉज़ जीए हैज नॉट लॉट ऑफ फैक्ट्स एंड यू आर अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, एंड चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो ऑफ कोर्स आपको सब कुछ फॉर्मुलेशन के फॉर्म में सब कुछ करने की आदत है। तो जीए का इतने सारे फैक्ट्स कैसे याद हुए? सर, जीए का इज दैट मैंने कोशिश करी कि मेरा कवरेज कॉम्प्रिहेंसिव रहे, सो आई रेफर्ड मैगजीन ऑफ वन ऑफ द कोचिंग इंस्टीट्यूट विच वॉज प्रिसाइज से 70 to 80 pages, तो वो आई यूज टू रीड, देन आई यूज टू गिव मॉक्स एंड पीडीएफ टेस्ट मैराथन सेशन ऑफ ईच एंड एवरी कोचिंग इंस्टीट्यूट। सो वहां से मुझे पता पड़ जाता था कि कौन से एरियाज मेरे मैगजीन ने कवर नहीं करे हैं, तो फिर वो एरियाज में डिटेल में पढ़ता था। सो दिस वॉज माई आई मीन से कोर बिहाइंड जीए प्रेपरेशन। आई थिंक यू हैव यूज्ड यूट्यूब वेरी स्मार्टली। आई मीन, ये यस यूट्यूब अगर है तो उसका आपने यूज किया है, उसका मिसयूज नहीं किया है। यस ऑफ कोर्स। नाउ टॉकिंग अबाउट फेज 2, फेज 2 की अगर हम बात करें सम्यक, तो फेज 2 में आई कैन सी कि आपके मार्क्स काफी अच्छे हैं, स्पेशली इफ आई टॉक अबाउट FML इंग्लिश। FML में यू हैव स्कोर 68.25, इंग्लिश में यू हैव स्कोर 68। सो व्हाट वाज द स्ट्रेटजी ऑफ दिस? सर, व्हेन इट कम्स टू फाइनेंस एंड मैनेजमेंट, बिकॉज मेजरली पेपर का पोर्शन इज स्टेटिक,
सो आई हैड अ सीए बैकग्राउंड एंड सीए में देयर इज वन ऑप्शनल पेपर व्हिच इज फाइनेंशियल सर्विस एंड कैपिटल मार्केट्स. सो उसमें क्या होता है, ऑलमोस्ट ऑल द कंटेंट्स कम. तो जो नहीं आ रहे थे, अगेन आई गेव मॉक एंड आई आइडेंटिफाइड एरियाज के मैंने क्या नहीं पढ़ा है. सो वो मैंने कवर करा. व्हेन इट कम्स टू मैनेजमेंट, वो भी मैंने पढ़ रखा था. एज आई मेंशन, मैंने सेबी का एग्जाम दिया था. सो उसमें भी मैनेजमेंट कवर हो गया था. इनके डिस्क्रिप्टिव पोर्शन प्लस इंग्लिश के डिस्क्रिप्टिव पोर्शन के लिए आई वुड से व्हेन आई वाज इन वन ऑफ द बिग फोर्स, सो आई हैड अ फेयर अमाउंट ऑफ एक्सपीरियंस इन ड्राफ्टिंग ईमेल्स एंड एडवाइजरी नोट्स. सो वहां से मुझे काफी हेल्प हुआ है. एंड दैट वॉज सप्लीमेंटेड बाई आई थिंक आई हैव रिटन 5 to 6 ऑल द क्वेश्चंस ऑफ इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव. ओके, बट ड्राफ्टिंग ईमेल्स एंड ड्राफ्टिंग अदर लेटर्स इज समथिंग विच इज डिफरेंट फ्रॉम राइटिंग एन आंसर और एन एसे. सो वॉट वॉज द स्ट्रैटेजी बिहाइंड राइटिंग द आंसर? आई मीन वॉट अकॉर्डिंग टू यू इज अ गुड आंसर? आई मीन क्या उसका एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, कैसे हमें लिखना चाहिए, आपके हिसाब से क्या हो सकता है? सर, सबसे पहले उसका बेसिक आउटलाइन हमें पता होना चाहिए हम क्या लिखने वाले हैं. देन इफ आई सेड अबाउट एग्जाम्स, तो आई फील कि ग्रामर वोकैब पे काफी फोकस होना चाहिए एंड वर्ड लिमिट पे, बिकॉज जिस टाइमलाइन में ये रिजल्ट्स रिलीज कर रहे हैं आई फील कि मैनुअल चेकिंग थोड़ा शायद पॉसिबल नहीं हो. सो वन शुड डेफिनेटली फोकस अपॉन ग्रामर, वोकैब, वर्ड लिमिट एंड कंटेंट शुड बी देयर. मतलब ऐसा नहीं यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन कंटेंट जस्ट फोकसिंग ऑन ग्रामर, बट कंटेंट होना चाहिए. बट यस, ग्रामर एंड वोकैब शुड बी देयर. नाउ अब हम आते हैं इंटरव्यू पे, जो कि आपका बहुत ही शानदार रहा है आई बिलीव, बिकॉज सम्यक हैज स्कोर्ड 73 मार्क्स आउट ऑफ 75 इन दिस इंटरव्यू. सो सम्यक, इसके बारे में मैं जानना चाहूंगा कि भाई 73 मार्क्स ये दो लोगों के मार्क्स हैं जो आप लेके बैठे हो, तो प्लीज इसके बारे में थोड़ा सा बताओ. व्हाट वाज द स्ट्रेटजी एंड हाउ डिड द एक्चुअल इंटरव्यू गो, ये थोड़ा सा मैं जानना चाहूंगा. सर, जो इंटरव्यू का स्ट्रेटेजी है दैट रिलेट्स टू माय फेस टू मार्क्स. सो जब मैंने फेस टू दिया था आई वाज नॉट वेरी कॉन्फिडेंट, बिकॉज ईएसआई वाज समथिंग व्हिच वाज नॉट माय कप ऑफ टी. मुझे थोड़ा डिफिकल्ट लगता था. सो आई थॉट कि यार कि इसकी वजह से ना रह जाए मेरा. सो जैसे ही रिजल्ट आया, आई रिमेम्बर मैं ऑफिस में था. आई वेंट टू अ मॉल ड्यूरिंग अवर लंच ब्रेक और तब 1:30 या 2 बजे के आसपास एकदम से आरबीआई का वेबसाइट आई थॉट चेक कर लेते आया है नहीं आया, बिकॉज एक्सपेक्टेड था काफी पहले बट आया नहीं था. बट समहाउ रिजल्ट पॉप्ड अप एंड आई सॉ माय रोल नंबर, बट मुझे थोड़ा डाउटफुल लगा कि मेरा ही है या नहीं है. तो मैंने 5 अलग मोबाइल से ब्राउजर से चेक करा, फिर श्योर हो गया कि मेरा ही है. बिकॉज एट अदर इंस्टेंस व्हिच वाज सेबी, जहां मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट था कि मेरा हो जाना चाहिए था, बट मेरा नहीं हुआ था वहां पे. तो सर वहां फिर मैंने सोचा कि मेरे फेस टू में मुझे पता है मार्क्स शायद थोड़े कम रहे, तो इंटरव्यू में आई शुड बी ऑन अ वेरी हायर साइड. सो मैंने लास्ट ईयर का थोड़ा एनालिसिस करा. द इंटरव्यू मार्क्स वर रेंजिंग फ्रॉम से 3 to 73. सो मुझे लगा इफ द पैनल वॉन्ट्स मी दे वुड एनी हाउ वॉन्ट मी टू बी इन आरबीआई. वो मुझे अच्छे मार्क्स देके दे वुड मेक मी थ्रू द लिस्ट. लेकिन अगर इफ आई एम नॉट एबल टू कीप अप टू देयर एक्सपेक्टेशन, देन सिंगल डिजिट मार्क्स देके भी they can straightly refused and all the efforts would go in vain. Right. So sir, मैंने interview के लिए I completely focused upon my bio data. HR questions करे, I prepared a short and crisp answer to those. और when it comes to technical part and other things, मैंने transcripts काफी refer करे. In fact, मेरा I would say 80% of interview preparation was through transcripts only. So मैंने transcript निकाले for last year as well as this year, because मेरा interview थोड़ा सा late schedule था. सो ट्रांसक्रिप्ट से मैंने आइडेंटिफाई करे टेक्निकल एरियाज, और उन टेक्निकल एरियाज पे मैंने एक वर्ड फाइल बनाया था विच वॉज अराउंड 30 to 40 pages. जो चीज़ें मुझे नहीं आ रही है उनके आंसर्स मैंने अपोजिट टू दैट इन अ टेबल फॉर्मेट लिख लिए. एंड ड्यूरिंग लास्ट 5 to 6 days बिफोर एक्चुअल इंटरव्यू, इट रियली हेल्प्ड अ लॉट. एंड सर, टू गेन कॉन्फिडेंस आई गेव अराउंड 5 to 6 मॉक इंटरव्यूज. ठीक है सम्यक, तो ये था आपके इंटरव्यू का प्रिपरेशन स्ट्रेटजी. नाउ व्हाट अबाउट द एक्चुअल इंटरव्यू, हाउ डिड इट गो, कैसा था आपका एक्सपीरियंस, इफ यू वांट टू शेयर इट. सर, बिफोर द इंटरव्यू एज ऑब्वियस आई वाज नर्वस. बिफोर दैट नाइट आई थॉट टू टेक अ नाइस स्लीप ऑफ से 8 hours, बिकॉज वहां मुझे नर्वस नहीं लगना था. सो आई वेंट टू द एक्चुअल इंटरव्यू. देयर वाज 6 members, देयर वाज वन चेयरमैन व्हिच ही इज एन एक्स आईएएस. So sir, interview members were very cordial. So interview was majorly revolving around my profile. Sure.
जो मैंने एजुकेशन बैकग्राउंड है, मैंने क्या करा है इन वन ऑफ द बिग फोर्स इन माय करंट प्रोफाइल. सो इट वाज मेजरली रिवॉल्विंग अराउंड देम, लाइक ईसीबी, हेजिंग, लोन्स, एनबीएफसीज, उससे रिलेटेड था. एंड ऑफ कोर्स एचआर क्वेश्चंस, व्हाई वांट टू कम टू आरबीआई, व्हाट अदर अपॉर्चुनिटीज यू हैव. सो आई फेल दैट कि आई वाज एबल टू आंसर मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस व्हिच वर थॉट और ओपिनियन बेस्ड. और जो काउंटर क्वेश्चन वो लोग कर रहे थे, आई वाज एबल टू आंसर देम एंड आई वाज एबल टू सब्सटेंशिएट व्हाट एवर आई वाज सेइंग. एट द एंड चेयरमैन सर आस्क्ड टू फैक्चुअल क्वेश्चंस जो मुझे थोड़े, आई मीन आई वाज नॉट एबल टू रिकलेक्ट. सो उसके लिए आई हैव सेड सर दो आई हैव रेड इट बट आई एम नॉट एबल टू रिकलेक्ट बट श्योरली आई विल रीड अपॉन इट लेटर. सो जस्ट आफ्टर द इंटरव्यू आई फेल लाइक अगर मेरा नहीं होता है तो दोज लास्ट टू क्वेश्चन कुड बी द ओनली पॉसिबल रीजंस, अदरवाइज मेरा इंटरव्यू अच्छा गया है. एंड समहाउ व्हेन द रिजल्ट केम आई गॉट 73, मुझे लगा कि फैक्चुअल इतना इम्पोर्टेंस नहीं रखता है, बट वन हैज टू हैव कॉन्फिडेंस एंड वन शुड हैव अ क्लियर थॉट प्रोसेस एंड ही शुड बी एबल टू सब्सटेंशिएट व्हाट व्हाट ही और शी सेज. बिकॉज ही इफ ही हैज नॉट अ क्लियर थॉट प्रोसेस देन हाउ अ पैनल इज गोना जज यू इन दोस 15 to 20 minutes. बिकॉज आगे आपको 30 to 35 years करियर यू गोना हैव एट आरबीआई, अगर आप वहां पे अपना थॉट प्रोसेस क्लियर नहीं कर पा रहे हैं तो देर इज एन इशू. एक्चुअल ठीक है, बाद में इंसान पढ़ सकता है. सो दैट वाज ऑल विद दिस कॉन्वर्सेशन. सो चलते चलते इफ यू वांट टू इफ यू वुड लाइक टू गिव एनी मैसेज और एनी सजेशंस टू द एस्पिरेंट जो कि उनके काम आए, जो कि आपने सीखा हो अपनी जर्नी में. ऑफ सो कोर्स सर, प्लीज. आई हैव दिस मैसेज फॉर द फ्यूचर एस्पिरेंट्स. ए, ट्राई टू हैव अ प्लान एंड स्ट्रेटेजी विच इज रियलिस्टिक विद अ डिफाइंड टाइमलाइंस. थोड़ा रियलिस्टिक रखना बट प्लीज हैव अ प्लान. बिकॉज As Winston Churchill has rightly said, someone who fails to plan is planning to fail. So this is one of the major suggestion. Now coming to the second suggestion, I would say that use, you know, I mean, I would not say isolate from social media, but restrict its usage. So I mean, one cannot isolate. He or she has his own limitations. So but do not put say so much time on social media, which would affect your productive study hours. And third would be, I have seen aspirants, they are worrying about the future stages like interview. Someone who has not appeared for phase one, he is asking me whether panel would like my profile or not. To them, I would like to say that please, to reach till interview, you have to clear phase one and phase two as well. So please keep a focus on phase one and phase two. For phase one, I would say that it is a major eliminator. So I think out of around 1.5 to 2 lakh candidates, only 3 to 4 thousand are gonna qualify. So have a strong base for phase one and have an integrated approach to what phase one and phase two. Because what you read for phase one in general awareness automatically gets covered in phase two, ESI current portion and FM current portion. So yes, these are my suggestions. All right, Samya. So that is all. I have this book for you. Thank you, I sir. hope you would like this book. Thanks a lot. So yeah, guys, that was Samyak Bhandari for us. I hope you guys have learned something from his journey. I believe that reverse learning from mocks to notes was very interesting. So I hope this was you guys have gathered some information from this interview, and I will see you in the next session with another RBI Grade B topper. Till then, keep watching anujindal.in. Bye bye. Take care and God bless.